हेलो दोस्तों, मैं हूं विशाल और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों। क्या दोस्तों आप अपने फेसबुक एप्लीकेशन पे रील्स वीडियो चला रहे हो दोस्तों तो साउंड प्रॉब्लम आ रही है कुछ इस प्रकार से दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे जैसे कि दोस्तों हम फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करने जा रहे हैं दोस्तों, हम रील्स चला रहे हैं कुछ इस प्रकार से। तो दोस्तों हमारी ये एल वीडियो ऑडियो सब मीडिया साउंड सब फुल है, फिर भी ये प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे कुछ इस प्रकार से। एंड हम रील्स चला रहे हैं दोस्तों तो तब भी ये प्रॉब्लम आ रही है इस प्रकार से। यहाँ पर साउंड प्रॉब्लम आ रही है तो इस साउंड प्रॉब्लम कैसे ठीक करें, जैसे कि हम यहाँ पर चले जाते हैं यूट्यूब एप्लीकेशन पर। तो हम यहाँ यूट्यूब एप्लीकेशन पर चला पा रहे हैं इस प्रकार से दोस्तों। इस प्रकार से ये आवाज़ आ रही है, फिर भी हमारी फेसबुक एप्लीकेशन पर नहीं आ रही है दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे कुछ इस प्रकार से। तो हमारी यहाँ पर ये आवाज़ नहीं आ रही है। इस आवाज़ को कैसे लाएंगे आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना है और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना है। तो फेसबुक पे यहाँ इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है, दिस वीडियो हैज़ नो साउंड ऑडियो माई बाइकॉस अनेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट्स एंड चेंज ऑफ अदर इश्यू। इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों कुछ इस प्रकार को लेकर। तो दिस रीस एज टू साउंड ऑडियो माई बिकॉज अनेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट चेंजेस ऑफ। दोस्तों ये प्रॉब्लम इसलिए आ रही है कि या तो आपकी साइड प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने प्ले स्टोर एप्लीकेशन पे चले जाना है दोस्तों। जैसे प्ले स्टोर एप्लीकेशन पे जाओगे यहाँ पर आपको फेसबुक एप्लीकेशन को सर्च करना है एंड यहाँ पर अपडेट आ रहा हो तो अपडेट कर लेना है। इतना करने के बाद में दोस्तों हमने अपडेट पे लगा दिया है दोस्तों। अपडेट पे लगाने के बाद में आपको अपना मोबाइल का सेटिंग ओपन करना है, स्क्रॉल डाउन करना है दोस्तों। स्क्रॉल डाउन करने के बाद में यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, इस पर क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ पर जाने के बाद में दोस्तों आपको ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद में फेसबुक पर क्लिक करना है, यहाँ पर देख कर इतना करने के बाद में दोस्तों स्टोरेज एज पे जाके क्लियर कैच करके बैक हो जाना है। एंड फॉर स्टॉप कुछ इस प्रकार से कर लेना है। परमिशन पे जाके दोस्तों आपको यहाँ पर जितनी परमिशन को अलाउ रख देना है और माइक्रोफोन को भी अलाउ रखना है कुछ इस प्रकार से। इतना करने के बाद में दोस्तों आपको अपना आवाज़ एकदम खोल लेना है, फुल रखना है दोस्तों। फिर आपको अपना फेसबुक एप्लीकेशन पे जाना है दोस्तों। तो आपको अपना फेसबुक एप्लीकेशन ओपन करना है दोस्तों। ओपन करने के बाद में दोस्तों जैसे हम रील्स में जाएंगे तो कुछ इस प्रकार से ये साउंड आने लग जाएगा दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे इस प्रकार से। एंड रील्स में जाओगे हाँ भाई तो यहाँ पर भी आते क्या। आपको देखने के लिए मिल रहा है दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे इस प्रकार से साउंड ला सकते हैं। आई होप दोस्तों जो आपको प्रॉब्लम आए थे अब नहीं आएगी दोस्तों। हमने ये प्रॉब्लम को ठीक कर दिया है। उम्मीद है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना है, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना है। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियोस।